जानवर जो guys, उबासी welcome back लेते to हुए my YouTube बहुत ही channel। खतरनाक दिखते हैं, इसलिए अभी इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वरना रात में आकर ये सांप आपको काट लेगा। नंबर 1, हैमस्टर। पहले मुझे बहुत प्यारे लगते थे, लेकिन जब से उन्हें मैंने उबासी लेते हुए देखा है, तब से वे मुझे क्यूट से ज्यादा राक्षस लगते हैं। नंबर 2, सांप, जो दिखने में बहुत खतरनाक और जहरीला होता है, वो उबासी लेते हुए और भी ज्यादा खतरनाक लगने लगते हैं। नंबर 3, ये टर टर करने वाले मेढक, जिनकी उबासी मुझे लगता था बहुत खतरनाक होगा, लेकिन असल में यह बड़े मस्त अंदाज में उबासी लेते हैं। नंबर 4, पेलिकन। जब उबासी लेने के लिए अपना मुंह खोलता है तो ऐसा प्रतीत होता है मानो जैसे कोई इंसान को खा जाएगा। नंबर 5, गोरिल्ला। उबासी लेते समय इतने खतरनाक दिखते हैं, जिसे देखकर ऐसा लगता है जैसे अभी किसी को कच्चा चबाकर खा जाएंगे।